हो तुसी इस वक्त असी जिहड़ियां लाइव तस्वीरां तुसी अमृतसर शहर तो देख रहे हो जिहड़ा रास्ता जलां वाले बाग नूं जांदा और जिहड़े किसान जथेबंदियां जां होर NBS जां PSU जथेबंदियां सी उहनां ते जिहड़ा लाठीचार्ज दे लाइव तस्वीरां तुहानूं दिखावांगे तां पुलिस जिहड़ी आ वड्डे लैवल ते जिहड़ी हैगी तुसी तैनात देख सकदे हो। लाइव तस्वीरां मैं कैमरामैन नूं कहूंगा एक वारी कैमरा उपर करके जिहड़ा बैक साइड दिखा दित्ती जावे। पिछे जिहड़े NBS और होर जिहड़े आगू ने उहनां दे ओह जिहड़ा जिंदाबाद इनकलाब दे नारे लगाए जा रहे ने। जानकारी लई दस दईए कि ये जो संघर्ष आ ये जिहड़ा हैगा नवीनीकरण नूं लै के जलियांवाले बाग दे विच हो रहा और लाइव तस्वीर असीं तुहानूं असीं कोशिश करांगे गल्लबात करन दी। सर देखियो प्लीज साइड ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਪੁਲਿਸ ਫੋਰਸ ਤੈਨਾਤ ਆ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ JBS ਟਾਈਮ ਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ। ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੱਧਰ ਜ਼ਰੂਰ ਘੁਮਾਇਆ ਜਾਵੇ ਔਰ ਲਾਠੀਚਾਰਜ ਦੀਆਂ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਸਾਈਡ ਦੇ ਉਮਰ ਪਲੀਜ਼ ਸਾਈਡ ਦਿਓ ਸਾਈਡ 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 ਦਿਓ ਪਲੀਜ਼ ਸਰ। ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ JBS ਟਾਈਮ ਤੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹ ਜਲਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਬੈਰੀਅਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਤੋੜਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਔਰ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਲਾਠੀ ਚਾਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਨੂੰ ਕਹੂੰਗਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਕਵਰੇਜ ਆ ਪੂਰੇ ਰਾਊਂਡ ਲੈਵਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਖਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕੁਝ ਕੁ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ ਨੇ ਲਾਠੀ ਚਾਰਜ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ JBS ਟਾਈਮ ਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ। ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਔਰ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਲਾਠੀ ਚਾਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ JBS ਟਾਈਮ ਤੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਔਰ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਝੜਪ ਹੋਵੇਗੀ। ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ JBS ਟਾਈਮ ਤੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਔਰ ਨੌਜਵਾਨ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਗੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਔਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਜਲਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਵੀਨੀਕਰਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ 6:30 ਦਾ ਟਾਈਮ ਆ ਜਿਹੜਾ ਵਰਚੁਅਲੀ ਮੀਟਿੰਗ ਰਾਹੀਂ ਜਲਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਦਾ ਉਦਘਾਟਨ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ। ਉਸ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੇ ਲਈ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਕੱਠ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਕਿ NBS ਦੇ ਸੂਬਾ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਮਾਣੂ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਗੱਲਬਾਤ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਓ, ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਆ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀਆਂ ਦੇਵਾਂਗੇ ਇੱਥੇ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਸਾਰੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਹੋਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਆ, ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਸਹਿਮਤੀ ਦੇਵੋ। ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀਆਂ ਦੇਣ ਦੇ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਜਲਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਤੋਂ ਲਾਈਵ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ। ਸਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸਕੇ। ਸ਼ਹੀਦੋ ਤੁਹਾਡਾ ਕਰਜ਼ ਹੈ, ਜਲਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਲਾਜ਼ ਸਲਾਮ। ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੀ NBS ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ। ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਨੌਜਵਾਨ ਭਾਰਤ ਸਭਾ ਦੇ ਸੂਬਾ ਮੈਂਬਰ ਕਮੇਟੀ ਕਰਮਜੀਤ ਮਾਣੂ ਕੇ ਨਾਅਰੇਬਾਜ਼ੀ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਨੂੰ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੌਜਵਾਨ ਭਾਰਤ ਸਭਾ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਦਿਖਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣ ਔਰ ਭਾਰੀ ਪੁਲਿਸ ਫੋਰਸ ਆ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਮੇਂ ਚਾਰਜੀ ਖਿਲਾਫ ਹੈ।
ਅਸੀਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਨੌਜਵਾਨ ਕਰਮਜੀਤ ਮਾਣੂ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਗਲੀ ਜਿਹੜੀ ਰਣਨੀਤੀ ਹੈ ਕੀ ਹੋਵੇਗੀ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਆਗੂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੇ ਕੁਛ ਕੁ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਉਹ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ JBS ਟਾਈਮ ਤੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ 3 ਮੈਂਬਰ ਜਿਹੜੇ ਅੱਗੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਗਏ ਹੋਏ ਨੇ ਔਰ ਦੇਖਣਾ ਇਹ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਅਗਲੀ ਰਣਨੀਤੀ ਜਿਹੜੀ ਨੌਜਵਾਨ ਭਾਰਤ ਸਭਾ ਦੀ ਕੀ ਹੋਵੇਗੀ ਔਰ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀਨੀਅਰ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੇ ਕੁਛ ਕੁ ਲੀਡਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਲ੍ਹਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਤੋਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਲਾਈਵ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸਕੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਸੀਨੀਅਰ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਉਹ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ ਸੀਨੀਅਰ ਜਿਹੜੇ ਪੁਲਿਸ ਅਫਸਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਂਟਰ ਹੋਣ ਦੇਵਾਂਗੇ ਪਰ ਅਗਰ ਖੁੱਲੜਬਾਜ਼ੀ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਹਰਕਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦੇਵੇਗਾ ਔਰ ਦੇਖਣਾ ਇਹ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਕੀ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ ਯਾਰ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਲ੍ਹਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਤੋਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਲਾਈਵ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਆ ਕੀਤੀ ਗਈ ਔਰ ਦੇਖਣਾ ਇਹ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਭਾਰਤ ਸਭਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿੰਨੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਜਾਣ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਅਜੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ JBS ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਔਰ ਭਾਰੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਪੁਲਿਸ ਫੋਰਸ ਤੈਨਾਤ ਆ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਨਾਕਾਬੰਦੀ ਕਰਕੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਵੀ ਉੱਪਰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਹੌਲ ਆ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਪੁਲਿਸ ਫੋਰਸ ਤੈਨਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਰਸਤਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ JBS ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਨੌਜਵਾਨ ਭਾਰਤ ਸਭਾ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਕਿ BJP ਦੇ ਕੋਈ ਵੀ ਆਗੂ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜਲ੍ਹਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਜਾਵੇ ਉਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਤੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੰਕਾ ਜਿਤਾਈ ਗਈ ਸੀ ਔਰ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ BJP ਦਾ ਅਧਿਕਾਰੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ ਔਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ NBS ਦੇ ਉਹ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ JBS ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਸ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੂਸਰੇ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਸਕਣ ਸ਼ਾਟ ਲੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ
तो लाइव तस्वीरों के देख सकते हो कि जी है पुलिस प्रशासन के सीनियर जो पुलिस अफसर ने उन्होंने वालों गलबात की जा रही है और देखना यह होगा कि जोड़े नौजवान भारत सभा के ज होर वक् जथेबंदियों के इतने नौजवान पहुंचे हुए हैं उन्होंने एंटर होने दिता जाता या नहीं दिता जाता यह तो आने वाला समा ही दसेगा। फिलहाल अजे गलबात चल रही है, लाइव तस्वीर तुम जे वी एस टाइम पर देख रहे हो। इस वीडियो को वध तो वध शेयर करो ता कि पता लग सके। पहला लाठीचार्ज के जानकारी लिए दस दिए कि दो तीन जोड़े नौजवान ने वो जोड़े है जख्मी हो चुके हैं और लाइव तस्वीर तुम वार बार जे वी एस टाइम पर देख रहे हो। कैमरामैन नूं कहूंगा कि जिहड़े भारी फोर्स है जिहड़ी भारी जिहड़ी पुलिस तैनात आ लाइव तस्वीरां तुसीं देख सकदे हो। तां जिहड़े आगू ने गलबात करके हां सर की फैसला लिया? देखो प्रशासन हर हीले मोदी का प्रोग्राम करवाने तैयार आ ते असीं अड़े होए आ भी उह करवाउणा। असीं प्रशासन नूं कहा भी देखो सानूं रैसट कर लो इस तों ठीक है तो सानूं रैसट कर रहे ने बसां। उन्होंने ये भी गल की है कि कुछ के जिहड़े नौजवान ने असीं उन्हां नूं नाल लैके जावांगे और हफड़ा दफड़ी नहीं होनी चाहिए, सहमत हो इस गल? पर उह लिया के उत्थे बिठा देणगे, उधरों प्रोग्राम हो जाऊगा उहदा की फायदा होणा सानूं? जी जी तुसीं की की मंगदे हो? चाहुणे आ भी जिहड़ा मोदी दा उत्थे प्रोग्राम हो रिहा हैगा उह रद्द होवे, उहदा भाषण इत्थे जिलेआले बाग च ना होवे। ठीक है किते होर करदा उह करी जावे पर उह जिलेआले बाग च उहदा भाषण ना होवे। और इस वक्त हुण फैसला की होवेगा? फैसला इह आ भी असीं प्रधान जी दा कहणा है कि जिहड़ा पुलिस प्रशासन वल्लों जिहड़ा आश्वासन दवाया गया कि तुसीं इक वारी जिहड़ा उत्थे अंदर जाओ, पर इन्हां दा कहना है कि असीं अंदर नहीं जाणा, उत्थे बैठण दे नालों जिहड़ा असीं गिरफ्तारियां देवांगे। फिलहाल अपडेट तुहानूं दिंदे रहांगे, लाइव तस्वीरां जे वी एस टाइम ते देख सकदे हो। तुसीं सामणे संबोधन कर रहे ने करमजीत माणूके, लाइव तस्वीरां तुसीं जे वी एस टाइम ते देख सकदे हो। कदे असीं तां सुणिआ नहीं कि पुलिस यूनियन बणाउंदी होवे, यूनियन वालिआं ने तुहाडे मसले हल कराए आ जदों वी करवाए आ। मैं बड़ा दूर तानी जांदा गा पूरे पंजाब दे विच साथी नौ निहाल एक गल सांझी करनगे, उस तों बाद गल अगे तोरांगे। नौजवान भारत सभा के सूबा कमेटी मैंबर करमजीत माणूके जिहड़े साडे नाल मौजूद ने, जदों तुसीं एंट्री कीती किन्ने जिहड़े जख्मी होए लाठीचार्ज दे विच? इस झड़प दे विच प्रशासन ने जानबूझ के झड़प कीती आ, 15 मिनट का असी समा दिता ते 20 मिनट तो उपर समा बीत जाने तो बाद भी प्रशासन ने साडी जिहड़ी आ गल नहीं सुनी गी। हूँ हाँ दे विच सिर हिला के कहिंदे बस हुण नहीं तुहानूं जलियांवाला बाग दिखा सकदे, ते असी जदों अगे जाण दी कोशिश कीती तां साडे ते लाठीचार्ज कीता, धक्का मुक्की कीती आ, गंदियां गालां जिहड़े आ कालियां वर्दियां पा के खड़े आ इह याद आ सानूं, हुण इहनां ने सानूं गंदियां गालां कढ़ियां ते साडा इक साथी इन्हां दे धक्के मारन करके संगलां दे विच पैर फसिया, उहदा ते बुरे तरीके नाल सड़क ते डिग्गिया, उह जख्मी होया, उहदा असीं देख रहे हां कि उहदा इलाज किस तरह कराउणा। एक साथी साडा PSU दा जिला प्रधान पटियाले तों गुरध्यान, उहनूं पुलिस ने गिरफ्तार कीता होया ते बाकी होर तमाम नौजवानां दे सट्टां लग्गियां। इह रात नूं जदों असीं सौवांगे उदों पता लगूगा, हुण गर्मा शरीर हुण सट्टां दा पता नहीं लगणा गा। ਇਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਜਰਨਲ ਡੈਰ ਦੀ ਯਾਦ ਤਾਜ਼ਾ ਕਰਵਾਤੀ ਹੈ, ਇਹ ਉਹੀ ਜਰਨਲ ਡੈਰ ਦੀ ਨਜਾਇਜ਼ ਔਲਾਦ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਤੇ 13 ਅਪ੍ਰੈਲ 1919 ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਚਲਾਈ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਿਰਾਸਤ ਤੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਜਰਨਲ ਡੈਰ ਦੇ ਵਾਰਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਲਾਠੀਚਾਰਜ ਕਰਦੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਵੀ ਘੱਟ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਜਰਨਲ ਡੈਰ ਦੀ ਵਿਰਾਸਤ ਅੱਗੇ ਤੋਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਦੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਵਿਰਾਸਤ ਅੱਗੇ ਤੋਰਾਂਗੇ, ਡਾਂਗਾ ਵੀ ਖਾਵਾਂਗੇ, ਜ਼ਖਮੀ ਵੀ ਹੋਵਾਂਗੇ, ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਵੀ ਹੋਵਾਂਗੇ, ਪਰ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟਣਾ। ਨੌਜਵਾਨ ਭਾਰਤ ਸਭਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਦੇਣੀ ਔਰ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਵਾਰਨਿੰਗ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਓ, ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਵੀ ਐਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਵੀ ਐਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਨੌਜਵਾਨ ਭਾਰਤ ਸਭਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆਗੂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਜੇਕਰ ਸਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਐਂਟਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਦੀਆਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀਆਂ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਕਰਮਜੀਤ ਜੀ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੋਰ ਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ BJP ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨੇਤਾ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਆ, ਪਰ ਕੁਝ ਕੁ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂਬਰ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ, ਸਹਿਮਤ ਹੋ ਇਸ ਗੱਲ?
असी सहमत हाँ पर यह सानू अंदर ले जाने दे विच सहमत नहीं है। असी जलियांवाला बाग हुण देखना चाहते हाँ, सुबह दिखाया सी ते सारी दिहाड़ी असी वेट की थी कि ठीक है थोड़े ते भरोसा किया। 6:25 का टाइम आ वर्चुअल मीटिंग का, उहदी तैयारी टीवी ते खबर आ रही है बिल्कुल लगातार चल रही है, नहीं तो 1000 पुलिस वाले इन्होंने खड़ाना नहीं सीगा जे उह मीटिंग रद्द होई हुंदी। असी मीटिंग होन नहीं देनी किसी भी हालत च, गिरफ्तार होने नूं तैयार हाँ, डांगा खाने नूं तैयार हाँ, सानू लैके चलन जिथे लैके जांदे आ, पर असी आपदे इत्थे खड़े खड़े मीटिंग जिहड़ी आ कदे भी होन नहीं देवांगे। नौजवान भारत सभा दा डटमा विरोध करेगी ते प्रशासन नूं इहदा खमियाजा भुगतना पवेगा। और पुलिस अगर लाठीचार्ज करदी ते जख्मी होने के बावजूद जिहड़े नौजवान होणगे कौन जिम्मेवार होगा? इहदा प्रशासन जिम्मेवार होगा, कैप्टन मुख्यमंत्री पंजाब दा, इस मुल्क दा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिम्मेवार होगा। तो नौजवान भारत सभा के जिहड़े सूबा कमेटी मैंबर करमजीत माणू के इन्होंने गलबात की है कि जेकर सानू एंटर नहीं होने दिता तो असी आपदियां गिरफ्तारियां देवांगे। लाइव तस्वीरां दे विच तुसीं देख सकदे हो एक पासे सरदार भगत सिंह तीन चिट्ठियां लिख के फांसी मंगदा आ, इहो भगत सिंह जिन्हें कारपोरेट सैक्टर के खिलाफ लड़ाई लड़ी, इहो धरती आ जिन्हें कारपोरेट सैक्टर के खिलाफ लड़ाई लड़ी, इस घर सानू किसानां मजदूरां नूं आ जिहड़े शहीद परिवार होए आ उन्होंने हक बनता कि जाके उद्घाटन करे। ये नरेंद्र मोदी का कोई हक नहीं बनता, देश को बेचने वाले गदारा का कोई हक नहीं बनता। ये जेडे वालमेट एमाजोन मनसेंटो वर्गियां कंपनियां अमेरिका दी कंपनियां का कारपोरेट घराने का प्रधानमंत्री आ, असी इन्हू कभी भी रैली नहीं कर देवे। सानू जे जेल सुटना जेल सुट देना, साढ़े परचे करने परचे कर देन। कृति किसान यूनियन आल इंडिया किसान मजदूर सभा और नौजवान भारत सभा एक मिनट भी पिछे पछाण नहीं हटेगी। लाइव तस्वीरों में देख सकते कि उन्होंने फैसला किया जां तां साडियां जिहड़ियां गिरफ्तारियां होणगियां जां फिर असीं जिहड़ा हैगा जलियांवाले बाग दे विच एंट्री करांगे। लाइव तस्वीरों दे विच तुसीं देख सकते हो कि जिहड़ी नारेबाजी की जा रही है, पुलिस प्रशासन और केंद्र सरकार मुर्दाबाद दे जिहड़े नारे लगाए तुसीं लाइव तस्वीरों दे विच देख सकते हो। तो जिहड़े नौजवान भारत सभा के जिहड़े कुछ मैंबर ने उन्होंने गिरफ़्तार किया गया, लाइव तस्वीर तुसीं देख सकते हो, उन्होंने गिरफ़्तारियां जिहड़ियां आपदियां दे दित्तियां ने। लाइव तस्वीर तुसीं JVS टाइम पर देख सकते हो, जिन्हें भी जिहड़े प्रदर्शनकारी सी उन्हां सारयां ते जिहड़ा हैगा लाइव तस्वीर तुसीं देख सकते हो और परचा दर्ज किया गया और लाइव तस्वीर के विच करमजीत जी तुसीं कल्ले गिरफ्तारी दे रहे हो कि होर भी नाल जा रहे? साडे साथी नौजवान भारत सभा के सूबा प्रधान रुपिंदर चौंदा, सूबा आगू नौनियाल सिंह दास, करमजीत माणू के सूबा कमेटी मैंबर ते होर साडे साथी गिरफ्तारी देने वास्ते जा रहे हैं। काफ़ी गिनती दे विच अगर लाठीचार्ज उत्थे कीता गया जिम्मेवार कौन है? इहदा जिम्मेवार कैप्टन ते मोदी आ, प्रशासन है, इहदा खमियाजा पंजाब च भुगतना पऊगा। मोर्चा साडी पिट्ठ ते खड़ा, इहनां नूं दिने तारे दिखावांगे। किन्नी गिनती दे विच जिहड़े नौजवान इत्थे इकट्ठे होए हो? इत्थे 1000 दे करीब इकट्ठे होए आ। तो तुसीं देख सकते हो कि लाइव तस्वीरां दे विच जिहड़ा पुलिस वल्लों गा उन्हां नूं गिरफ्तार किया गया और हज़ारां की गिनती दे विच जिहड़े इत्थे प्रदर्शनकारी आए हुए ने। लाइव तस्वीरां दे विच देख लाइव तस्वीरां दे विच देख सकते हो कि जिहड़ा गिरफ्तारियां जिहड़ियां दे दित्तियां गईयां ने और उन्होंने कहा कि असीं जो भी साडे ते जुल्म होवेगा तो जिम्मेवार जिहड़ा पुलिस प्रशासन अमृतसर दा होवेगा। लाइव तस्वीरां दे विच देख सकते हो करमजीत माणू के और उन्होंने साथी जिंदेबाद नारेबाजी करते हुए। ये जरा कारपोरेट सैक्टर का मोदी प्रधानमंत्री है वो खिलाफ साडा संघर्ष जरा जारी रहेगा, जिन्ना चर तीन खेती कानून रद्द नहीं हो जाते एक इंच भी पछाण नहीं हटा, और BJP का कदम भी प्रोग्राम नहीं होने देवे सारे देश में। ये असं ऐलान करते हैं कीर्ति किसान जी ने ऐलान असि अपना शांतमय जो पट्टा ठीक करते रहे करे हाँ पर सूट लगे जो समा अजे पिया और समय तो पहले ही जोड़ा है उन्होंने गिरफ्तार किया गया है। लाइव तस्वीर तुम JVS टाइम पर देख सकते हो। जिहड़ा मीटिंग का समा जानकारी लिए दस दी है कि 6:30 का सी और उस तो पहला ही जिहड़ा नौजवान भारत सभा के जिहड़े नौजवान आगू ने और होर भी जिहड़े उन्हां दे मैंबर सी उन्हां नूं गिरफ़्तार किया गया। लाइव तस्वीर तुसीं देख सकते हो कि पंजाब पुलिस अमृतसर गड्डियां दे विच उन्हां नूं लै के जिहड़ा हैगा थाने दे विच लै के जाणगे और लाइव तस्वीर तुसीं वार वार JVS टाइम पर देख सकते हो और इन्हां नूं वध तों वध शेयर करो तां कि उन्हां नूं पता लग सके कि किस तरह जिहड़े उन्हां दे हक्कां दे लई जिहड़े नौजवान लड़दे आ रहे हैं।
तो असं नौजवान भारत सभा के सूबा कमेटी मैंबर करमजीत माणूके नाल गलबात करांगे। असीं गल करन दी कोशिश करांगे। करमजीत माणूके, करमजीत जी, हजे जिहड़ा उद्घाटन का समा पिया उस तो पहले ही गिरफ्तारियां क्यों? सरकार आपदे वादे तो मुकरी है ते सानू इन्होंने कहा सीगा कि थोनू जलियांवाले बाग दे विच जाके सारा जायजा दवावांगे, पर सरकार आपदे वादे तो मुकरी है। इन्होंने जलियांवाले बाग नाल छेड़छाड़ भी की है, मोदी की वर्चुअल मीटिंग भी करवाउण जा रहे हैं। नौजवानों नू की मैसेज देना? लोगों नू मैसेज दिंदे आ कि उठ खड़े हो, जलियांवाला बाग खोण जा रही है सरकार, ते मोदी की वर्चुअल मीटिंग कैप्टन ने कराई है। कैप्टन नू किसे भी पिंड दे विच वड़ नहीं देना गा, कांग्रसियों नू कुट कुट के पिंडां चों बाहर कढ़ो। तो तुम देख सकते हो कि लाइव तस्वीरों के उन्होंने गलबात की, पुलिस ने आश्वासन दिता सी कि कोई लाठीचार्ज नहीं होने दिता जाएगा, उन्होंने जलियांवाले बाग के ले जाया जाएगा। पर तुम लाइव तस्वीरों देख सकते हो कि मीटिंग तो पहले ही जोड़ा है उन्होंने थाने ले जाया गया है। लाइव तस्वीर तुम जे वी एस टाइम पर देख सकते हो। नौजवान भारत सभा के कोटकपूरा तो करमजीत माणूके लाइव तस्वीर तुम देख सकते हो, नारेबाजी करते हुए। तो उन्होंने कहना है कि जी है केंद्र सरकार आ जलियांवाला बाग खोण जा रही है। अच जो पूरा पंजाब पूरे पंजाब हरियाणा च लाणता पै रही ने, अच नौजवान अपनी विरासत बचाने लिए अमृतसर आए थे, अच नौजवान अपनी विरासत को बचाने लिए अमृतसर आए थे, इन्हों गिरफ्तार करके थाने ले जाया जा रहा है। जदों के यही पुलिस प्रशासन है जोड़ा पंजाब की रोटी खाता है, पंजाब का अपनी लाइव तस्वीर देख सकते हो कि जोड़ा पुलिस वालों धक्का मुक्की की जा रही है। लाइव तस्वीर तुम देख सकते हो जे वी एस टाइम पर, और बहुत सारे जोड़े मैंबर आ उन्होंने भी जोड़ा है थाने ले जाया गया। और देखना यह होगा कि इस तो बाद जी है एन बी एस की रणनीति होगी, पुलिस प्रशासन वालों जड़ियाँ गड्डिया के उपर आ उन्होंने थाने ले जाया जा रहा। की कहना चाहते नौजवानों की मैसेज देना? सानू पुलिस प्रशासन वादे तो मुकर के सानू अरैसट कर रहा, असी यदि जम के निखेधी करते हैं और बीजेपी को चेतावनी देने कि इतने पिंडों वर नहीं देवे, तुम प्रशासन के शहर के उत्ते वर्चुअल मीटिंग कर सकते हैं पर थोनू इतने पंजाब वर नहीं देवे। तो तुम देख सकते हो कि उन्होंने कहा कि नौजवान भारत सभा के जोड़े आगू ने उन्होंने कहना है कि पुलिस ने आश्वासन दवाया से उन्होंने कि उन्होंने जोड़ा जलियांवाले बाग के जोड़ा एंटर किया जाऊगा। पर तुम देख सकते हो बड़ी गिनती के मैं कैमरामैन को कहूँगा कि लाइव तस्वीर के देख सकते हो कि जड़िया पुलिस दसा ने तो गिनती मारी है तो कम से कम एक दो तीन चार भी 25 बसा जड़िया इतने खड़िया हुई ने जिदे नौजवान भारत सभा के होर भी जोड़े मैंबर उन्होंने लिजाया जाऊगा। और गलबात करने की कोशिश करा पुलिस प्रशासन के नाल भी। असं उन्होंने कहा पीसफुल कर लो, कर रहे ने ठीक है, ये नहीं कि पुलिस से गल पै जाओ ठीक है। हुण असीं उन्होंने कहा भी आओ तुहानूं फिर दुबारा चेक करा देंगे, फिर वो कहते सानूं गिरफ्तारी कर लो असीं अगर तुई करो कोई धक्का। इन्होंने कहते असीं अंदर जाना सारे जिहड़े पुलिस प्रशासन वालों जिहड़ी हैगी आश्वासन दवाया गया सी, और उन्हां दा कहना है कि असीं जिहड़ा हैगा पुलिस प्रशासन का कहना है कि असी गलबात करने की कोशिश की सी, और जी हफड़ा दफड़ी के जोड़ा है लाठीचार्ज होया। और देखना यह होगा कि इस तो बाद जी है एन बी एस की रणनीति होगी। लाइव तस्वीर तुम जे वी एस टाइम पर लगातार देख रहे हो, इस वीडियो में वो वो शेयर करो ता कि जोड़े नौजवान इस वक्त लाइव देख रहे हैं। नौजवान भारत सभा के सूबा कमेटी मैंबर माणूके का कहना है कि साडा जोड़ा पंजाबी सभ्याचार आ साडी विरासत आनू खोन की कोशिश की जा रही है, तो उन्होंने बचाने के लिए उन्होंने जोड़ा अच्छ संघर्ष विढ़िया, पर पंजाब पुलिस ने उन्होंने गिरफ़्तार करके उसते रोक ला दी। और देखना यह होगा कि एन बी एस डी इस तो बाद की रणनीति होगी। लाइव तस्वीर तुम जे बी एस टाइम पर देख सकते हो, लाइव तस्वीर के जोड़ा फ्रंट आ लाइव जलियांवाले बाग का, असं कोशिश करा उ जाने की, पुलिस फोर्स जी अजे भी तैनात आ वही गिनती के लाइव तस्वीर तुम अमृतसर तो लाइव तस्वीर देख सकते हो।
भारी गिनती दे विच जिहड़े हैगे पुलिस मुलाजम हजे भी तैनात ने और जिहड़े हैगे NBS दे नौजवान सी उन्हां दी जिहड़ी हैगी गिरफ्तारी की गई है। लाइव तस्वीरों के देख सकते हो सर जदों तुसीं विरोध करने की कोशिश की किस तरह का माहौल सी? देखो जी बड़ा शांतमई तरीके दे नाल माहौल सी, बड़ी वधिया प्रशासन और साडे अधिकारियों के गलबात चलती पई सी, जिन्हां दे विच एक पुलिस अधिकारी जिहड़ा कोई शायद उन्हां दा सरनेम चोपड़ा लगता उन्हां वल्लों जिहड़ा जानबुझ के माहौल जिहड़ा खराब किया गया और लाठीचार्ज का हुक्म दे के जिहड़ा माहौल जिहड़ा बिल्कुल उन्हां दा कहना सी कि तुसीं उन्हां ने सहमति प्रगटाई सी कि कुछ क जिहड़े नौजवान ने उह आके देख सकदे आ, पर तुसीं हबड़ा दफड़ी दे विच सारा कुछ इवें दा कुछ नहीं होया जी। बहुत सारे मीडिया वाले साथियों ने जिहड़ियां नोट कीती उन्हां दी गल हुंदी प्रशासन दी और उच्च अधिकारियों दी जिहड़ी गल होंदी साडे जथेबंदी आगूआं दी उह ऑन रिकॉर्ड आ, लाइव चलता पाया, बहुत सारे सोशल मीडिया से भी वायरल हुई है और बहुत सारे जो चैनलों से वीडियो जी जख्मी हुए नौजवान। देखो जी फिलहाल की घड़ी उस टाइम तो मैं जो धक्का मुक्की की मेरी पग लाई गई और मैंने केसा तो फटके जो घड़ीसा गया और मेरी पेट के छाती के उपर जो लत्त मारिया गई डिगे हो जो ऑन रिकॉर्ड वो भी जो बहुत सारे चैनल ने कवर किया। किस तरह देखते हो कि जो नौजवान इतने संघर्ष करने के लिए आए थे और देखने के लिए आए थे उन्होंने गिरफ्तार किया? देखो जी ये 1919 वाला जो इतिहास है सानू लगता दोबारा दोहराया जा रहा जिहड़ा जिले वाले बाग की जी वही फिर दोबारा जी दोहराई जा रही है। NBS की जी अगली रणनीति की होगी सर हुण थोड़ा ठीक है? NBS की अगली रणनीति की होगी? नहीं कोई गल नहीं सर 10 मिनट रेस्ट कर लो। कवरेज की और पुलिस प्रशासन वालों जी उन्होंने फस्ट एड देने की जी है लाइव तस्वीरों के देख सकते हो। उन्हां दा कहना है कि असी अंदर जाण दी कोशिश कीती सी और किसी नूं वी जिहड़ा परेशान नहीं कीता गा, पुलिस प्रशासन आ जिहड़ा उह सियासत दे जिहड़ा गा धक्के चढ़ चुक्किआ और लाइव तस्वीरां दे विच देख सकदे हो तुसीं इक वार फिर तों कि पुलिस प्रशासन फिर एक वारी तैनात आ और देखना यह होवेगा कि NBS दे जिहड़े नौजवान ने होर इस तों अगे आउणगे जां उत्थे ही रहणगे। लाइव तस्वीरां तुसीं JVS टाइम ते लगातार देख सकदे हो तो पुलिस प्रशासन आ जिहड़ा इस तों पिछे आ चुक्किआ और जिहड़े नौजवान सी उन्हां दी जिहड़ी गिरफ्तारियां कीतियां गईयां लाइव तस्वीरां दे विच तुसीं देख सकदे हो कि पुलिस प्रशासन वल्लों जिहड़ा लाठीचार्ज किया गया सी उस नौजवान नूं फस्ट एड देण दीआं जिहड़ीआं गल्लां हो रहीआं ने। लाइव तस्वीरां दे विच देख सकदे हो कि कुछ क जिहड़े पुलिस प्रशासन दे अधिकारी ने उह खड़े होए ने और बाकी जिहड़े पिछे चले गए नौजवान भारत सभा और वख-वख जथेबंदियां दे जिहड़े नौजवान इत्थे आए सी उन्हां नूं गिरफ्तार किया गया है और अगली रणनीति की होवेगी ये तो फिलहाल आने वाला ही समा दसेगा। अमृतसर तो कैमरामैन गगनदीप के नाल जगवीर आजाद दी जीरो ग्राउंड तो रिपोर्ट।